are you doing? Thank you so much for coming into this space and watching my video. I'm Hiral Sejpal and I'm a registered dietitian and a nutritionist. Today we are going to talk about fats and oils. Before we dive into this topic, I want to thank you all for your wonderful comments and your messages that you have been putting out. It has been really a big motivation for me to create more videos and help the community out there. And ye jo video hai ye main aapke ichha ke anusar thoda sa hindi mein banane ki koshish karungi. Sorry, last video mein maine pura English bol diya and I didn't even realize. I'm really sorry for that. If you are not comfortable listening to Hindi, then this video will have subtitles as well in English. So please do watch until the end because I am going to share some very useful tips on including fats and oils in your diet. Oils have always been a very controversial topic. There is just so much information out there that we cannot focus on one information. I believe that whenever you hear conflicting information from different sources, it's always because there is some truth to the both sides. So let's explore that a little bit more in detail and then learn about how to eat fats to reduce your body weight and get back in shape. अगर आप न्यूज़पेपर खोल के देखेंगे तो आपको कम से कम एक आर्टिकल ऐसा ज़रूर मिलेगा जिसमें फैट्स या ऑयल्स के बारे में या फिर देन एटलीस्ट डाइटरी लाइफस्टाइल के बारे में कुछ ना कुछ तो डिस्कस ज़रूर किया गया होगा Now some sources say that fats are good for us and others say that they are not yani ki kuch articles aapko bolenge ki oh aapko fats thode zyada khane chahiye and kuch bolenge ki aapko nahi khane chahiye to aaj ke is topic mein main ye cover up karungi ki aapko kitna fat lena chahiye what are the sources of fats yani ki aapko fats jo hai wo kahan kahan se milte hain aur kya ye sari jo bhari jo sari information hai kya us pe aapko vishwas karna chahiye aur agar karna bhi chahiye to kitna karna chahiye so let's break that myth and let's just get into this topic. इस वीडियो से मैं जो कवर अप आज करने जा रही हूँ वो ये है कि अंडरस्टैंडिंग व्हाट टाइप्स ऑफ फैट्स आर देयर एंड हाउ टू मेक दोस गाइडेड डिसीजंस यानी कि किस तरीके से आप अपने आप को समझा पाए कि आपको किस इंफॉर्मेशन पे बिलीव करना है और किस इंफॉर्मेशन पे नहीं करना है Now before we dive into this topic, I really want to say that in Hiral's world, there is no good or bad food. मेरे हिसाब से कोई भी खाना जो है वो अच्छा या बुरा नहीं होता है. It's about how you eat it, how much of it you eat it, and how frequently you eat it. It's not what you eat. So then let's just right dive into types of fat. There are basically three types of fat. पहला इज अनसैचुरेटेड फैट जो कि सबसे ज्यादा बेनिफिशियल होता है आपकी बॉडी के लिए एंड दीज आर ओमेगा 3 फैटी एसिड्स ओमेगा 6 फैटी एसिड्स आपने बहुत कुछ पढ़ा होगा इसके बारे में आई थिंक मैंने भी मेरा भी फर्स्ट वीडियो में कहा है कि आप जो है वो फ्लैक्स सीड्स लेने चाहिए क्योंकि इट हैज अ हाई अमाउंट ऑफ ओमेगा 3 फैटी एसिड्स ये जो अनसैचुरेटेड फैट्स है ये आपको होल फूड्स से मिलते हैं यानी कि नट्स एंड ऑयल सीड्स अगर आप किसी भी तरह के नट्स एंड ऑयल सीड्स उठा लें आपको एवोकाडो से ये फैट मिल सकता है इन अ नटशेल अगर आपको किसी चीज पे रिलाई करना है तो आपको नट्स एंड ऑयल सीड्स पे रिलाई करना है उसे आपको अपनी डाइट में एवरी डे डालना है जैसे कि आलमंड्स हो गया या फिर नट बटर हो गया या फिर देन हेजल नट हो गया वॉलनट्स हो गए फ्लैक्स सीड्स हो गया एंड व्हाई डू वी से कि ये जो फैट्स है ये गुड फैट्स है क्योंकि इसमें से जो है आपको ओमेगा 3 फैटी एसिड्स मिलता है एंड आपके ब्रेन को ओमेगा 3 फैटी एसिड्स की बहुत ज्यादा जरूरत होती है एंड इन एडिशन टू दैट आपकी जो स्किन है जो इतनी ज्यादा ग्लोई एंड अच्छी है इट इज ऑल्सो बिकॉज ऑफ अनसैचुरेटेड फैट नेक्स्ट टाइप ऑफ फैट इज सैचुरेटेड फैट्स ये शायद से सबसे ज्यादा आपने पढ़ा होगा कि इसे आपको नहीं लेना चाहिए या फिर देन दीज आर बैड फैट्स ये जो है ये आपको मोस्टली एनिमल प्रोडक्ट से मिलते हैं There are also some of the other processed food products जिसमें से आपको ये fats मिलते हैं जैसे कि butter हो गया घी हो गया cheese coconut but if you are eating a lot of animal products then I would recommend side of caution with it that means that please watch out for those extra saturated अगर आप plant products खा रहे हैं तो आपको saturated fat कितना लेना चाहिए अगर ऐसे recommendation देखी जाए तो आपको 1 to 2 teaspoon यानी कि छोटे जो चम्मच होते हैं उतना ही आपको सैचुरेटेड फैट एवरी डे लेना चाहिए किसी भी फॉर्म में हो सकता है या तो फिर अगर आप उसे नहीं भी ले रहे तो भी दैट्स टोटली फाइन इट्स ओके नाउ द थर्ड टाइप ऑफ फैट इज ट्रांस फैट्स 90% ऑफ ट्रांस फैट्स आर जनरेटेड बिकॉज ऑफ प्रोसेसिंग ऑफ फूड यानी कि ये जो है ये नेचुरली किसी भी फूड में अवेलेबल नहीं होता है लेकिन जैसे हमने किसी भी चीज को प्रोसेस किया
तो फिर ये जो फैट्स हैं वो डेवलप होते हैं. जैसे कि फॉर एग्जांपल आपने कोई भी तली हुई चीज खाई, तली हुई चीज खाने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर ये ऑयल में अगर आप बार बार कोई चीज को तल रहे हो तो ऑयल जो है वो उसके स्मोक पॉइंट से बियॉन्ड चला जाता है. स्मोक पॉइंट यानी कि आप किसी भी तेल को एक हद तक गर्म कर सकते हैं, अगर आपने उससे ज्यादा उसे गर्म किया तो कुछ अलग टाइप के रिएक्शंस होते हैं एंड ट्रांस फैट उसमें से निकलता है एंड इट इज द मोस्ट हार्मफुल प्रोडक्ट फॉर योर बॉडी. वन ऑफ द थिंग्स टू अंडरस्टैंड इज कि हर तेल का जो स्मोक पॉइंट है वो अलग होता है एंड मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिखा हुआ है कि कौन से तेल का कितना स्मोक पॉइंट है एंड आपको किस तरीके से वो जो तेल है वो आपको इस्तेमाल करना है. लेकिन वन ऑफ द वेरी इंपॉर्टेंट एंड की पॉइंट जो आपको यहाँ पर याद रखना है वो ये है कि किसी भी तेल को जो है वो आप एक बार से ज्यादा उसे तलने में यूज ना करें. यानी कि अगर आपने एक बार किसी चीज को तल लिया है उस तेल में तो उस तेल को जो है आप दोबारा उसी तेल में आप कुछ और ना तले, क्योंकि उसे आप अगर वापस रीहीट कर रहे हैं तो यू आर इंक्रीजिंग द चांसेस ऑफ हैविंग ट्रांस फैट इनसाइड योर फूड. नाउ लेट्स टॉक अबाउट कि आपको एक दिन में कितना तेल या कितना फैट इन जनरल लेना चाहिए. तो एक इंसान को एक्सटर्नल फैट यानी कि अगर तेल, घी, बटर ये सारी चीज़ें या चीज़ ये सब देखा जाए तो 4-5 टीस्पून जितना आपको लेना होता है, यानी कि अराउंड 25 ग्राम जितना. अब अगर आप डेली का अगर काउंट करेंगे तो ये 4-5 टीस्पून तो यूं चला जाएगा और आपको पता भी नहीं चलेगा. तो इस वजह से आपको टिप्स देने वाली हूँ कि जिससे कि आप अपना फैट जो है डेली कंजम्पशन उसको कम भी कर सकते हैं. सो नाउ लेट्स लर्न प्रैक्टिकल टिप्स फॉर रिड्यूसिंग फैट इन योर डाइट. सो टुडेज फर्स्ट प्रैक्टिकल टिप इज रिप्लेस योर सैचुरेटेड फैट्स विथ होल फूड्स. आपको अपने फूड में बहुत ज्यादा कॉन्शियसली सैचुरेटेड फैट को कम करके अनसैचुरेटेड फैट या फिर होल फूड्स को बढ़ाना है. अब ये जो है ये बहुत ही सिंपल तरीके से हो सकता है. जैसे कि आप अगर सैंडविच बना रहे हैं तो आप सैंडविच में इंस्टेड ऑफ अप्लाइंग अ बटर यू कैन जस्ट मेक इट विद अ हमस. अगर आपको नहीं पता है कि हमस क्या होता है तो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी रेसिपी लिख दी है. हमस जो है ये बहुत आसान होता है घर पे बनाना. ये जो है वो चिकपी से बनता है. चिकपी यानी कि छोले जिसे हम बोलते हैं उससे बनता है एंड ये बहुत ज़्यादा डिलिशियस होता है. एंड जो हमारी सेकेंड टिप है वो ये है कि रीड मोर न्यूट्रिशनल लेबल्स. प्लीज़ ट्राई टू रीड दोज न्यूट्रिशनल लेबल्स एंड देखिए कि उसमें फैट्स जो है वो कितना अवेलेबल है. यूजुअली अगर आप कोई भी न्यूट्रिशनल लेबल को पढ़ेंगे तो जो पहली तीन चीज़ें होती है वो उसमें सबसे ज़्यादा मात्रा में होती है और जो आखिरी की जो चीज़ें होती है वो उसमें काफ़ी कम मात्रा में होती है. इंग्रेडिएंट्स पढ़ रहे हैं और अगर उसमें आपको दिखाई दे रहा है कि काफ़ी सारा फैट्स हैं या अगर उसमें आपको ये दिख रहा है कि हाइड्रोजिनेटेड या शॉर्टेंड फैट, अगर ऐसे सारे अगर आपको नाम दिख रहे हैं तो दैट मींस कि आपको उससे अवॉइड करना चाहिए और उसकी जगह पे कोई बेटर प्रोडक्ट ले लीजिए. द थर्ड टिप इज रिड्यूस दैट फ्राइंग एंड इंक्रीज दैट सिमरिंग. आजकल मार्केट्स में इतने सारे प्रोडक्ट्स अवेलेबल हैं जैसे कि एयर फ्रायर हो गया, या फिर अगर आपके पास में ऐसा कोई एयर फ्रायर नहीं भी है तो क्या आपको पता है कि आप फ्रेंच फ्राइज या जो भी आप वो जो फ्राइड प्रोडक्ट्स हैं अब आप उसको अवन में आप उसको बेक करके भी ले सकते हैं. सो रिलाई ऑन दैट बेकिंग, सिमरिंग, बॉइलिंग, ऑल दीज मेथड्स ऑफ फूड रादर देन फ्राइंग. क्योंकि अगर आप कोई भी एक चीज को फ्राई करते हैं तो उसमें अराउंड 15 ग्राम्स ऑफ ऑयल कंजम्पशन होता है. सो नेक्स्ट टिप इज ट्राई लो फैट मिल्क एंड योगर्ट. मिल्क में से करीबन आपको बहुत ज्यादा फैट मिल जाता है एंड अगर आपने वो स्किम मिल्क या वो लो फैट मिल्क यूज किया जो मार्केट में बाहर अवेलेबल है तो वो आपको काफी ज्यादा बेनिफिशियल प्रूव होगा. सो इफ यू आर समवन लाइक मी हु इज ड्रिंकिंग लॉट ऑफ मिल्क देन गो फॉर द स्किम मिल्क या लो फैट मिल्क एंड ट्राई टू कंज्यूम लो फैट योगर्ट्स. इट इज गोइंग टू बी अमेजिंग फॉर योर बॉडी. जो हमारी लास्ट टिप है आज की वो है यूज ब्लेंड ऑफ ऑयल्स. यानी कि आपको अलग अलग ऑयल्स इस्तेमाल करने हैं. एवरी मंथ या एवरी 3 months आपका जो ऑयल है वो आप चेंज करते रहिए एंड इट्स प्रीटी सिंपल. अगर आपने इस मंथ समझ लीजिए बाहर से सनफ्लावर ऑयल लाया है तो नेक्स्ट मंथ यू कैन रिलाई ऑन सनफ्लावर ऑयल एंड द मंथ आफ्टर दैट राइस ब्रैन ऑयल. यूजिंग ब्लेंड ऑफ ऑयल विल इंश्योर कि आपको जो है होलिस्टिक न्यूट्रिशन प्रोवाइड हो रहा है. यानी कि हर
हर एक टाइप का फैट जो है जो कि आपके बॉडी में बहुत ज्यादा एसेंशियल है वो आपको मिल रहा है. सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो एंड वंस अगेन इफ यू लाइक दिस वीडियो प्लीज गिव इट अ थम्स अप. इट मीन्स अ लॉट टू मी एंड I have linked some of the recipes in the description box below. Please don't forget to check them out and do watch my next video and hit that subscribe and like button and I'll see you next time. एक बार मैंने ऐसे इंडियन इंग्लिश में इसको सुना है हुमस बोलते हुए लेकिन एक्चुअल प्रोनाउंसिएशन इज हमस. दिस इज नॉट अ प्रोनाउंसिएशन क्लास.